Hi everyone, I welcome you to my channel English with Purpose. There are some ways to say sorry. सॉरी कहने के लिए हर बार सॉरी कहना ज़रूरी नहीं. आप उसकी जगह कह सकते हैं आई एम. दिस इज़ द मोस्ट कॉमन वे टू apologize. It's simple and direct. नेक्स्ट वन इज़ आई apologize. ये एक वे है जो प्रोफेशनल और बिजनेस सेटिंग में हम यूज़ करते हैं. आई रेग्रेट माई एक्शन. मुझे अपने अमाल का पछतावा है. या फिर आई एम टू ब्लेम. दिस इज़ टू टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ योर एक्शन एंड अपोलोजाइज फॉर द कॉन्सिक्वेंसेस. यहाँ हम दिखाते हैं कि हमारा कसूर है. या फिर आई वॉज रॉन्ग, मैं गलत थी. या फिर आई एम सो सॉरी दैट आई हर्ट यू. मैं शर्मिंदा हूँ आपको हर्ट किया. आई ट्राई माई बेस्ट नॉट टू डू इट अगेन. या प्लीज़ फॉरगिव मी. थैंक यू.